राम राम दोस्तों, जैसा कि हमारा ट्रिप चल रहा है पूना से आसाम और हम अभी आसाम बाईपास में हैं और हम यहीं सो जाते हैं। 3 बजे भोर में हम उठते हैं, फ्रेश होते हैं और इधर हम अंडा रोटी बना लेते हैं। गाड़ी में बना हुआ अंडा रोटी हम लोग खा के निकल जाते हैं। फिर इधर हमको चाचा मिल जाते हैं अपना जेसीबी लोड किए हुए और यहाँ पे साथ में ही चलते हैं कुछ दूर। फिर यहाँ पे पुलिया आती है जो टूटा हुआ थोड़ा सा रहता है और आगे चल के ट्रैक काफ़ी ट्रैफिक रहता है। और हम फाइनली यहाँ पे आ चुके हैं माल खाली करने के लिए और यहाँ पे अपना गोडाउन पे एकदम लगा दिए हैं ट्रैक और खाली हो रहा है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।